3 अमेजिंग फैक्ट्स अबाउट एरोप्लेन। फैक्ट नंबर 1, 2019 में वर्ल्ड वाइड 17 लाख लगेज एंड बैग्स एयरपोर्ट से गुम हुए थे। फैक्ट नंबर 2, बर्मुडा ट्रायंगल में सबसे ज्यादा प्लेन क्रैश एंड गुम होने के बाद भी हजारों कमर्शियल फ्लाइट्स बर्मुडा ट्रायंगल के ऊपर से डेली उड़ान भरती है। बट इतनी सारी घटनाएं होने के बाद भी गवर्नमेंट रोक क्यों नहीं लगाती है? यदि जानना चाहते हैं क्यों, तो कमेंट में यस जरूर लिखें। फैक्ट नंबर 3, जापान की ओसाका एयरपोर्ट दुनिया की सबसे पंक्चुअल एयरपोर्ट है, जहां से 98.5% फ्लाइट ऑन टाइम डिपार्ट होती है। फैक्ट्स अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।